Assalamualaikum. Welcome to my channel Bake and Joy with Mahwish. I am Mahwish. So आज मैं आपको एक और छोटी सी रेसिपी सिखाने जा रही हूँ, चॉकलेट मग केक। तो उसके लिए हमें क्या क्या चाहिए, these are ingredients, right? 2 tablespoon इसमें हम मैदा, ऑल पर्पस फ्लावर, 1 tablespoon शुगर एंड 1 tablespoon ही इसके अंदर हम कोको पाउडर डालेंगे। ठीक है, ये 3 चीज़ें हैं। और इसके अलावा इसके अंदर हम डालेंगे 1/4 टीस्पून। ठीक है, दिस इज़ 1/4 टीस्पून। ये मैं डालूंगी बेकिंग पाउडर। तो इसके बाद हमें इसमें डालना है 1 टेबलस्पून, राइट? 1 टेबलस्पून इसमें हम ऑयल डालेंगे और 1 2 एंड 3 टेबलस्पून इसके अंदर हम मिल्क डालेंगे। उसके बाद हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। बाउल में मैं इसलिए मिक्स कर रही हूँ ताकि हम अच्छी तरह से मिक्स कर लें, और जो नए बनाने वाले होते हैं, जो फर्स्ट टाइम बना रहे हैं, वो डायरेक्टली मग में नहीं बना सकते, क्योंकि अच्छी तरह से इसको हमने मिक्स करना होता है। राइट अब मैं इसके अंदर डालूंगी 1 टीस्पून ही चॉकलेट चिप। बाकी मग में हम अपना इसको 1 मिनट के लिए हम माइक्रोवेव करेंगे। ठीक है, लाइक दिस। ऊपर हम यमी सी लुक देने के लिए चॉकलेट चिप डालेंगे। सो दिस इज, इसको मैं 1 मिनट के लिए माइक्रोवेव कर रही हूँ। सो दिस इज चॉकलेट एवरीवेयर। After 1 minute we have yummiest chocolate cake. So hope you will enjoy this cake, this mug cake, और आप ज़रूर इसे ट्राई कीजिएगा। और जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। प्लीज़ लाइक किया करें और कमेंट भी दिया करें। अगर आपको कोई भी बात पूछनी हो, आप मुझसे फ्रैंकली पूछ सकते हो। तो another easy and quick recipe के साथ, so this is done. You can see this, so yummy. और अब हम इसको तो मैं इसको टेस्ट करके आपको दिखाती हूँ। You can see the texture. Oh my god, so yummy, so fudgy. Very hot. So enjoy this cake with green tea. Or tea or coffee, it's up to you. So inshallah with next recipe
I will come, and hope you will like my channel. You will like my recipes. Thank you so much for watching. Allah Hafiz.